हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग। मैं डॉक्टर अरुण कुमार। आज हम बात करेंगे कलकेरिया कार्प के बारे में। देखिए, कलकेरिया कार्प में क्या होता है, जिन पेशेंट को सुबह के समय गला बैठ जाता हो लेकिन उनको किसी बात की तकलीफ नहीं होती है, और कभी कभी क्या होता है कि बार बार जुकाम हो जाता है ठंड लगने से, और कफ आने लगता है, सीने में सरसराहट सी आने लगती है, और कफ का कलर गाढ़ा पीला हो और मीठा हो, और इसमें क्या होता है कभी कभी ब्लड भी आने लगता है। और जिन पेशेंट को अत्यधिक पसीना आता हो, रात के समय तकिया भीग जाते हो, उस कंडीशन में आप कलकेरिया कार्प की 30 पोटेंसी 5-5 ड्रॉप अगर सुबह शाम आधा कप पानी में लेते हैं तो आपकी कफ की समस्या पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी। तो थैंक यू फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।